अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है तमाम देखने वालों के। सब अपने घर में खुश रहें, आबाद रहें, आमीन सुम्मा आमीन। आज हम जो है वो आसान चिकन कढ़ाई बना रहे हैं, जिसके लिए हमने आधा किलो चिकन लिया है और इसको छोटी छोटी बोटियाँ करवा ली हैं, जैसे हम चिकन कढ़ाई के लिए बनवाते हैं। इसके अलावा जो है एक खाने का चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च है, हाफ टी स्पून काली मिर्च और हाफ टी स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा अपने टेस्ट के हिसाब से शामिल कीजिएगा नमक है। 1.5 चाय का चम्मच जो है वो सूखा धनिया और 1 चाय का चम्मच जो है वो ज़ीरा। इन दोनों को हम अभी तवे पे भुनेंगे, फिर हम पीसेंगे, फिर इस्तेमाल करेंगे। 1 चाय का चम्मच जो है लहसुन है, 2 चाय के चम्मच अदरक है पिसा हुआ, 1 पाव टमाटर है, 2 से 3 खाने के चम्मच दही है, हरा धनिया और नींबू का रस चाहिए होगा 2, 3 हरी मिर्चें और अदरक जो है लंबा कटा हुआ थोड़ा सा और हाफ कप ऑयल। तो फिर शुरू करते हैं। हाफ कप ऑयल। और आपको मैं बता दूं कि जो है कढ़ाई आपने लोहे की लेनी है। सबसे पहले हमने चिकन को डाल के इसको पहले अच्छी तरह भूनना है। जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए, जब तक पानी जो है वो ड्राई ना हो जाए, हम इसको भूनते रहेंगे। और हम जो है ना दूसरे चूल्हे पर हम सूखा धनिया और ज़ीरा जो है वो भून लेते हैं। सूखा धनिया और ज़ीरा जो है वो खुशबू आने तक इसको भून लें। इस टाइम पर जब अच्छी तरह भुन जाए तो लहसुन अदरक डाल दें आप, और इसी के साथ हमने टमाटर डाल देना है। और टमाटर का छिलका जो है वो मैंने उतार लिया है। इसको भूनते हैं अच्छी तरह। अच्छा, जैसे ही टमाटर जो है वो सॉफ्ट होते जाए, इनको थोड़ा ना ऐसे से दबाते जाएं। और इस टाइम पर हमने नमक मिर्च और काली मिर्चें भी शामिल करके इसको अच्छी तरह भुनाई करते हैं। अच्छा, जैसे ही टमाटर जो है वो हमने सारे जो है वो मिक्स कर दिए, अच्छी तरह मुलायम करने हैं, लेकिन तेज़ फ्लेम पर आपने भुनाई करनी है। तो अब इस टाइम पर हमने जो है वो 2 से 3 खाने के चम्मच दही है वो शामिल करके इसको बीच से मिक्स करते हैं। तरह भूनने के बाद ऑयल ऊपर आ गया। इसको 5 मिनट का सिर्फ हमने ढक्कन देकर पकाना है ताकि अच्छी तरह और गल जाए। इस टाइम पर जो है वो चिकन गल चुकी है। इस टाइम पर हमने लेमन जूस जो है वो शामिल कर देना है। जो शुरू में आपको बताया था ना, सूखा धनिया और जीरा, इसको मैंने भून लिया था और पीस लिया था। हरी मिर्चें, धनिया और ये अदरक। 2 मिनट के बाद हम चूल्हा बंद कर देंगे। देखिए तैयार हो गई है। चूल्हा बंद कर दिया मैंने। देखिए आसान चिकन कढ़ाई जो है वो तैयार हो गई है। आपने बना के ज़रूर मुझे बताना है। और मैं पंजाबी साज़ हाँ। मैं ना ਅੱਜ ਛੋਟੀ ਕੜਾਈ 'ਚ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਬੋਲ 'ਚ ਨਹੀਂ ਪਾ ਰਹੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਚਿਕਨ ਕੜਾਈ ਹੈ ਤੇ ਛੋਟੀ ਛੋਟੀ ਕੜਾਈਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਛੋਟੀ ਵਾਲੀ ਹੈ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਲੋਹੇ ਦੀ ਕੜਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰ ਨਾ ਇਹਨੂੰ ਥੋੜੀ ਸਾਰੀ ਛੋਟੀਆਂ ਕੜਾਈਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਲੋਹੇ ਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਹੈ ਨਾ। ਉਸमें याद ही छोटी छोटी मिलते सन ਉੱਥੋਂ ਦੀ।